वीडियो। आज हम दिखाए थे आपको पक्षी तो पानी देते हुए। ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशियां, दबे दबे पाँव से। फ्रेंड्स, गर्मी बहुत ज़्यादा है, इसे आप भी पक्षी तो पानी रखिए। और आप तो मेरी ये जैसे अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर कीजिए। थैंक यू।